ये रोबोटिक वैक्यूम क्लीनर खरीदने से पहले एक बार फिर से सोच लेना। इन्हें खरीदने से पहले सबसे पहले देखो इनकी बैटरी कैपेसिटी और इनका रन टाइम। आपके घर के साइज के हिसाब से इतनी बैटरी जरूर होनी चाहिए कि एक बार के फुल चार्ज में ही पूरा घर साफ हो जाए। इसके बाद देखना इनकी सक्शन पावर, जितनी ज्यादा होगी उतने अच्छे से आपका घर क्लीन होगा। इसके अलावा इनमें सेंसर्स का यूज होता है नेविगेशन के लिए। हमेशा लिडार नेविगेशन ही चूज करना, ना कि जायरो नेविगेशन। इससे क्लीनिंग काफी अच्छी होगी। फिर कॉर्नर्स की क्लीनिंग के लिए इनमें साइड ब्रशेस लगे होते हैं। काफी ब्रांड्स सिंगल साइड ब्रश देते हैं, बट वो क्लीनिंग में टाइम कंज्यूम करते हैं। ऑलवेज गो फॉर डुअल साइड ब्रशेस। और लास्ट में इनके साथ डॉकिंग स्टेशन आता है जो इन वैक्यूम क्लीनर्स को चार्ज करता है। कोशिश करना कि डॉकिंग स्टेशन में ऑटो एम्प्टी फीचर हो। इससे आपकी क्लीनिंग हैंड्स फ्री हो जाएगी, मतलब आपको बिल्कुल मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। एंड ट्रस्ट मी, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट इफ यू हैव पेट्स।